ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਹੋਇਆ ਸੀ ਤੇ ਉਹ ਹੁਣ ਵਾਇਰਲ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਸਭ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੈ ਔਰ ਹੋਇਆ ਵੀ ਮੌਕੇ ਸਿਰ ਹੀ ਸਭ ਠੀਕ ਠਾਕ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਜੰਗ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਔਰ ਇਹ ਜੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਦੇਖੋ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹ 6 ਮਹੀਨੇ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨੇ ਮੈਂ ਰਿਹਾ 2 ਵਾਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪਟਿਆਲਿਓਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਜਾਣਦਾ ਕਿੰਨਾ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 'ਚ ਔਰ 6 ਮਹੀਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਛ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਵੀ ਕੋਈ ਐਮ ਪੀ ਸਮਝੇ ਕਿ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਕੁਛ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿਆ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਨੇ ਕੁਛ ਹੋਰ ਰੰਗ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲੇਗਾ ਕਿ ਕੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਹੈ ਚਾਹੇ ਉਰੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕਰਨਾਟਕਾ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੈ ਇਸ ਮੌਜੂਦਾ ਹਕੂਮਤ ਦੇ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਜੋ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਸਿਆਸਤ 'ਚ ਇਹ ਮੇਰਾ 54ਵਾਂ ਸਾਲ ਹੈ ਤੋ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਨੇ ਬਹੁਤ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਮੇਰੀ ਮਦਰ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਈ ਲੋਕ ਸਭਾ ਗਏ ਰਾਜ ਸਭਾ ਗਏ ਮੇਰੇ ਫਾਦਰ ਦੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਈ ਇਹ ਮੇਰੀ 2 ਵਾਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ 6 ਵਾਰ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਲੜਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਗਵਰਨਮੈਂਟਸ ਆਈਆਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਕੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਵੋਟਾਂ ਪਾਉਣੀਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖਣੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਮੌਜੂਦਾ ਹਕੂਮਤ ਹੈ ਸਾਡੀ ਉਹਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਕੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਸਹਿਮਤ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਸਹਿਮਤ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰ ਲਿਆ ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਗੱਲ ਦੀ ਕਰ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦੇਖੋ ਆਈ ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਕਦੇ ਵੀ ਇੰਨੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਨਾਮ ਚਮਕਿਆ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨਾ ਮੋਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਅਧੀਨ ਔਰ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕਰੇ ਕਾਰਨਾਮੇ ਜੋ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਕੇ ਚਮਕਿਆ ਰਹੀ ਉਹ ਦੇਖ ਲਓ ਜਿੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਹੈ ਪ੍ਰਾਇਰਿਟੀ ਤੋਂ ਪ੍ਰਾਇਰਿਟੀ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਜਿਸ ਕਿਸਮ ਦੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਬਾਰੇ ਨਾਮ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਹਰ ਰੱਖਿਆ ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਕੋਈ ਹਿੱਸਾ ਦੇਖ ਲਓ ਤੁਸੀਂ ਆਲਵੇਜ਼ ਇਹ ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦੀ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਔਰ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜ ਮੇਲ ਕੀਤਾ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਹੋ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ 'ਤੇ ਆਈ ਡੋਂਟ ਥਿੰਕ ਆਈ ਨੀਡ ਟੂ ਟੈਲ ਯੂ ਔਰ ਇੱਕ ਇਹ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲੀ ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਨੇ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਕਿ ਸਾਡੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਠੀਕ ਕੀਤਾ ਕੰਮ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਦੂਸਰਾ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੂਨੀ ਮਸਲੇ ਅੰਦਰੂਨੀ ਮਸਲੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਗੈਂਗਸਟਰਿਜ਼ਮ ਡਰੱਗ ਅਡਿਕਸ਼ਨ ਆ ਚੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਕੁਛ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਹੂ ਇਜ਼ ਡੂਇੰਗ ਦੈਟ ਹੋਮ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਹੋਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਡੇ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਜਿੰਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੋ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਮੈਂ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਦੇ ਨਾ ਕਦੇ ਇੱਧਰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਦੇ ਉੱਧਰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਕਦੇ ਨਾ ਕਦੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਘੁੰਮਦੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ ਤੀਸਰੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਡਿਫੈਂਸ ਮੈਂ ਡਿਫੈਂਸ ਦਾ ਮੇਰਾ ਸਬਜੈਕਟ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਐਂਟਨੀ ਰਹੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇਹ 8 ਸਾਲ ਰਹੇ 10 ਸਾਲ ਰਹੇ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਯੂ ਟੈਲ ਮੀ ਕਿ ਡਿਫੈਂਸ ਪ੍ਰਕਿਓਰਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰੱਖਿਆ ਵਾਸਤੇ ਸੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਕਦਮ ਵੀ ਚੱਕਿਆ ਹੋਇਆ ਇੱਕ ਵੀ ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰ ਮੈਂ ਡਿਫੈਂਸ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੀ ਡਿਫੈਂਸ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਮੈਂਬਰ ਰਿਹਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਮੇਰੀ ਚੋਇਸ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਡਿਫੈਂਸ ਕਮੇਟੀ 'ਚ ਔਰ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਕਈ ਵਾਰ ਕਹੀ ਕਿ ਵਾਟ ਆਰ ਵੀ ਅਚੀਵਿੰਗ ਨੇਵੀ ਵਾਂਟ ਸ਼ਿਪਸ ਏਅਰਫੋਰਸ ਵਾਂਟਸ ਜਹਾਜ਼ ਆਰਮੀ ਨੂੰ ਤੋਪਖਾਨੇ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਆਰਮੀ ਨੂੰ ਟੈਂਕਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਐਮੂਨੀਸ਼ਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਆ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਗਿਆ ਸੀ ਇਨ ਟੂ ਦੀ ਡਿਫੈਂਸ ਕਮੇਟੀ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਐਮੂਨੀਸ਼ਨ ਦੀ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਦੀ ਗੱਲ ਆਈ ਔਰ ਐਮੂਨੀਸ਼ਨ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜੁਆਇੰਟ ਸੈਕਟਰੀ ਸੀ ਉੱਠ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀ ਕਿ ਸਰ ਇਟ ਵਿਲ ਟੇਕ ਅਨਦਰ 10 ਈਅਰਸ ਟੂ ਗੈਟ ਕੰਪਲੀਸ਼ਨ 1962 ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਚੀਨ ਦੇ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਸੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਐਮੂਨੀਸ਼ਨ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਸੀ ਹੁਣ ਵੀ ਐਮੂਨੀਸ਼ਨ ਸ਼ੋਰਟੇਜ ਹੈ ਕਦੋਂ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈ ਹੈ
वाई वॉज मिस्टर एंटनी नॉट डूइंग एनीथिंग फॉर 14 ईयर्स, 10 साल जिन्ने साल होते रहे ने, ये गल्लां जिहड़ियां हुंदियां ने। नाउ दिस गवर्नमेंट व्हाट इट हैज अचीव्ड, एक एयरक्राफ्ट कैरियर तो 3 एयरक्राफ्ट कैरियर जहाज, वी हैव गॉट राफेल नाउ, नवे जिहड़े 155 हाउविट्सर्स होंदे से जिन्हों बोफर्स कहने आपां, उहदे तो नाउ वी गॉट 777 जिहड़ी चक के हैलीकॉप्टर राही चिनूक हैलीकॉप्टर, ये भी इस गवर्नमेंट ने दिते ने, चक के तुसीं पहाड़ां दे विच जिथे मर्जी तुसीं उत्थे लै जाओ उन्हां नूं। दिस इज द अचीवमेंट ऑफ द डिफेंस। लुक एट द इंफ्रास्ट्रक्चर कमेटी, मैं दस रहा सी किसी नूं उपर कि गडकरी जी जदों मैं चीफ मिनिस्टर सी मैं उन्होंने कोल गया, उन्होंने मैंने बुलाया कि आपां ने कटरा दिल्ली हाईवे दी आपां ने बनाउणी है कि तुसीं उस नूं आके जरा मेरे नाल गल करो, कल आ सकदे हो? मैं कहा मैं कल आ जाऊँगा। तो चले गए उत्थे, एक घंटा लग्या सानू, एक घंटा शुरू तो लै के कटरा तो, फिर जिहड़ी बाईपास बनाउणी सी उदों पहला नहीं सी वो अमृतसर दी बाईपास, वो बना के और सीधे जिहड़ी जिहड़ी अलाइनमेंट करनी सी एक घंटे दे विच कंप्लीट हो गई। एंड नाउ परचेसिस अनाउंस शुरू हो गया उन्हां दा। सो मेरा मतलब कहना है कि ये प्राप्तियां ने गवर्नमेंट्स दीआं, और तुसीं अज लोकां ने वोटां पाउणियां ने देखण नूं कि जो हो रहा है, जो हुकूमत कर रही है हर पक्षों कर रही है, ये सही है या नहीं। और मैं समझता है कि अज हिंदुस्तान का कोई बच्चा नहीं जिहड़ा कह सकूगा कि इत्थे प्राप्तियां नहीं हुई। दिस इज़ वॉट वी हैव टू सी। इलेक्शन आउणगियां अगे, स्टेट से देश की गवर्नमेंट बननी है या नहीं बननी वो देखांगे जब जनरल इलेक्शन आएगी। ये है इलेक्शन ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ द मोदी गवर्नमेंट इन इंडिया। एंड मेरा ख्याल अपन ये देख के जब आप चलेंगे कोई शक नहीं किसी के मन च कि जो प्राप्तियां हुई ने दे डिजर्व फुल क्रेडिट। प्राइम मिनिस्टर डिजर्व क्रेडिट, होम मिनिस्टर डिजर्व क्रेडिट, मिनिस्टर ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर डिवेलपमेंट क्रेडिट, डिफेंस मिनिस्टर, सारे नू क्रेडिट मिलना चाहिए, विच मीनस द गवर्नमेंट ऑफ द बीजेपी डिजर्व द क्रेडिट। और इस करके तुसी अगर ये मेरे वालों रख सकते हो दैन आई बी हैप्पी कि लोग अगर इस पढ़ के अपना फैसला फिर करें। हूँ तुम दसो मैं तो पहला जानना चाहता कि इन्नी देर बाद क्यों पढ़िया, इन तो पढ़ना चाहता सी 30 दिन पहला। एनी बॉडी हू ब्रेक्स दिस लॉ ऑफ दिस लैंड, हू डज थिंग्स लाइक वॉट ही डिड इन अजनाला, यहाँ जो पाकिस्तान के साथ संबंध रखना है वो पहले दिन ही फड़ के उन्हें अंदर करना चाहिए। क्रेडिट क्रूडिट नहीं, मैं पता अंदर है, अंदर है इन्ना ही है, चाहे उन्हें अपना सरेंडर किया है, चाहे उन्होंने खड़े हैं, जो मर्जी करो, अंदर होना चाहता है, अंदर हो गया, बढ़िया गल है। मैं देख लिया थोड़े चीफ मिनिस्टर का, चीफ मिनिस्टर पहला समझे तो सही कि गवर्नमेंट चल रही है, उन्होंने हो गए 9 महीने, मैंने हो गए 9.5 साल, इन्ना फर्क है। जदों कदे कोई इन्वेस्टिगेशन होती है पुलिस की, कोई बंदा होंगे तिहार जेल के, कोई होंगे कि होर जेल के, दी इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर हैज एवरी राइट टू कॉल फॉर दैट मैन टू कम फॉर इन्वेस्टिगेशन। अगर वह कोई क्राइम पंजाब दे विच और वह सिस्टम होंगे कि पहला यू आस्क यू गैट परमिशन, यू राइट टू द पुलिस, पंजाब पुलिस अपने यूपी या जी पुलिस तो आया देखते हो, उदो बाद कोर्ट से जाते हैं, कोर्ट गिव द ट्रांजिट की कहें ट्रांजिट रिमांड, ट्रांजिट रिमांड, और ट्रांजिट रिमांड तो बाद फिर वो आके उरे इतने कुछ इन्हों की जी इन्वेस्टिगेशन होंगी प्लेस, और फिर जो कार्रवाई होंगी है। हूँ तुम बिश्नोई की गल मैं दसो, बिश्नोई में कितने साल हो गए? 10 साल हो गए बठिंडे बैठे न, परसों तो लैके गई है दिल्ली उत्तर इन्वेस्टिगेशन वास्ते। सो इफ इफ मिस्टर की नाम से अंसारी, इफ मिस्टर अंसारी वॉज सिटिंग देयर फॉर 2 ईयर्स, इन्वेस्टिगेशन चल रही है, एंड वंस दैट इज डन इट विल दे विल डिसाइड। लेकिन क्यों क्यों, दिस इज अ सिस्टम विच वर्क्स, एक कोई सिस्टम नवी चीज़ नहीं है,
And I think Mr. Mann should understand, Mr. Pehla hai sab samajh ke phir bola chahiye. I think. Sir, as you have said that this election will be about the powers of the government, do you think this by-election also reflect upon the government of the government? As no, it is not. Just a comment, sir. As happened in Sangur, that ruling party in Punjab lost its seat. No, I don't think so. I'm like that, if you can say in Sangur that the ruling party lost. But in the other seats they won. So that is not a reflection. It's not a question of... Sir, you're talking about parliament by-elections. No, I'm saying, you are talking about Simranjit Singh Wan. Yes. So I'm saying... That reflected for the only government and it was seen as a reflection of the performance of half government. Do you see elections in Jalandhar but also in the world... Dekho, as I told you, this is not an election of an individual. इंडिविजुअल्स तो आते ने जाते ने गवर्नमेंट्स पार्टी लड़ रही ने चार पार्टी उन्हें लड़ रही ने दिस इज गोइंग टू बी वी नीड नॉट और नो यस और नो ऑन द परफॉर्मेंस ऑफ द मोदी गवर्नमेंट एंड ऑन द नेशनल बेसिस ऑन द इंटरनेशनल बेसिस ऑन द डिफेंस बेसिस जो मैं गल कही नॉट ऑन इंडिविजुअल कैप्टन साहब सरकार भी यही कह रही है कि परफॉर्मेंस बेस पे इलेक्शन लड़ा जाऊंगा ਤੁਸੀਂ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਕਿਹੜੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਔਰ ਕਿਹੜੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਪੰਜਾਬ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹੜੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਔਰ ਕਿਹੜੀ ਪਰਫਾਰਮੈਂਸ ਸਰ ਸਰ ਤੁਹਾਡੇ ਫਸਲਕਾਸ ਭਖਿੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਵੀ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਦੇ ਨੋਟਿਸ ਗਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਇਹ ਜਾਂਚ ਪਹੁੰਚ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਾਂਚ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਵੀ ਆ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਬੱਚਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਵਾਸ ਨਾਟ ਮਾਈ ਮੀਡੀਆ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰ मेरे मीडिया एडवाइजर पहली बार हो से मेरे मीडिया एडवाइजर इन माय लास्ट गवर्नमेंट इन 2002 आई टेल यू समथिंग कांग्रेस गवर्नमेंट के विच इट वाज अ वेरी एक बंदा फैसला करता सी इट वॉज अ डिसीजन टेकन बाय मिसेज गांधी फिर उन्होंने फर्ज करो मैं कैंडीडेट से गल करा थो फिर वो रखते से एक कमेटी बना लेंगे से पांच छे बंदे दी एंड वो पांच छे बंदे अपने जो फैसला करता सी कर देंगे से कोई किसी को नहीं पूछता सी कोई कुछ नहीं होता सी इत्थे कलैक्टिव लीडरशिप इट्स कलैक्टिव डिसीजन है लीडरशिप तो साढ़े प्रधान जी ने बट ही टेक्स द व्यूज ऑफ एवरीबॉडी मेरा ख्याल मैं नहीं कदे कांग्रेस के देखा कि किसी ने किसी के व्यूज देते हो तो उत्थे जो कुछ वो समझते हैं गांधी समझते हैं उन्होंने कोई जनरल सैकटरी चार जनरल सैकटरी बनाए हुए हैं उत्थे मैं दसो इन्हों पंजाब का की पता है डज सुरजेवाला नो एनीथिंग अबाउट पंजाब डज वेणु व्हाट इज नेम वेणुगोपाल नो एनीथिंग अबाउट पंजाब फिर थोड़ा एक वो है माकिन व्हाट इज ही नो अबाउट पंजाब एंड देयर वन मोर चैप हरीश चौधरी वो महा इन्हों महा महा गुरु है वो भी उन्होंने पूछो तुम उन्होंने पंजाब का की पता है मैनू की पता उन्होंने पूछो मैं नहीं उन्होंने देखो जिस एज फार एज देखो मैं बड़ा एक बड़ा सिंपल सिस्टम है मेरा मैं फौज रहे अज आई एम अंडर सो एंड सो मैं कल पोज करते हैं दैन दिस इज फॉरगॉटन दैन आई गो अंडर द सेकंड पहला मैं मेरा कमांडिंग ऑफिसर पुराना सी फिर कमांडिंग ऑफिसर ही वो मेरे कमांडिंग ऑफिसर सेम इज हियर मैं एक बार जो मैं सी कांग्रेस जिस दिन उन्होंने मेरी छुट्टी की थी ओवर नाउ इट्स अ न्यू चैप्टर एंड न्यू फ्रेंड्स एंड न्यू लीडरशिप एंड अ न्यू आइडियोलॉजी Six. The leader of the six here? Who is he? He is nobody.
Where was Amritpal 1 year ago? He had cut hair and cut beard and he was driving a bus in Dubai. There is no leadership issue. Listen, in this state, we are now a secular democracy in this country. There is no Sikh, Hindu, Muslim, Isai, Buddhist, Jaini, koi nahi. Sare aise ikatthe hain Hindustani. And that is the way we are. Do you think that the Aam Aadmi Party has maintained law and order, arresting people, having 50 people in front of the vigilance department? Do you think that the law and order being maintained? I think this is a complete case of vindictiveness. This is not a way of doing it. I mean, I'm not saying that anybody who's corrupt should not be targeted, but the fact is that first do your investigation, then do your, don't just arrest anyone who feel like it. I mean, kai bande kai kai party hai dikhar ke andar karte, for what purpose? And investigate. Sir, Kejriwal nu CBI bula rahi hai, Punjab de vich Channi sahab nu vigilance bula rahi hai. Dono maap danda de utte Aam Aadmi Party da alag stand rakh rahi hai, par tusi as a BJP center de vich sarkar hai, ki verdict rakhde ho ki Kejriwal nu bulana sahi hai ya Channi nu vigilance bulana sahi hai ya dono sahi hai? नहीं, जेड़ा कोई करप्शन दे कोई इन्हां दे कोई इनफॉरमेशन होए तो सी शौक ना, दैट इज द जॉब ऑफ द विजिलेंस डिपार्टमेंट. जॉब ऑफ विजिलेंस डिपार्टमेंट के जो गवर्नमेंट के सर्वेंट्स ने, गवर्नमेंट असी है, जैसे मैं एमपी रहा या एमएलए रहा या कोई ऑफिसर जोन वगैरह, फॉर द विजिलेंस टू टेक दिस मैटर. बट ये ना करो कि तुसी अपनी बस विंडिक्टिवनेस करके सारे नु कर दियो. मेरा ख्याल एक कोई दिन ही नहीं लगता कि नवे बंदे नु नहीं बनाउंदे अंदर. पहला पता तो कर लो कि करप्शन का क्या मसला है, तुम वही फट के अंदर करी जाने. मैं थोड़ा एक गल दस दिना दिस मच कि मैनू जो मैं कांग्रेस प्रेजिडेंट मिले गया सी, शी टोल्ड मी देर इज अ लॉट ऑफ रिपोर्ट्स ऑफ सैंड माफिया इन पंजाब. सो मैं कह यस करेक्ट. She said, why aren't you taking action? Mainu pata si. Main cut ke main kya, here is a list. She looked, I said, if I take action, there will be no government left. Sare nu cut na pao mainu. केजरीवाल ने पता नहीं कि जैसे पार्लियामेंट्री इलेक्शन वो की रहूगा 400 पैदा था, उदा ही नहीं पता कि कितने जा रहे हैं वो शहर अंदर ही है की पता नहीं. नहीं, जो किसान पहला हुआ सी अंदोलन, देखो, हैव यू एवर हर्ड किसी प्राइम मिनिस्टर को कदे भी किसी इशू से जो किसान तो माफ़ी मांग ली? दसो मैं ये जरा अता वी इट इज़ राइट, वी विल पुट इट राइट नाउ. हम ठीक कर लेंगे. आई एम, मैं तो अपनी पोलिटिकल जिंदगी किसी प्राइम मिनिस्टर को किसी इशू से माफ़ी मांगते नहीं सुना. इज़ द फस्ट टाइम प्राइम मिनिस्टर डन इट.
प्रधान जी उड़े ने इट इज फॉर देम टू टेक इट इज नॉट फॉर मिस अमरिंदर सिंह या मिस्टर बाजवा मिस्टर समड़ी एल्स टू टेक साडा काम नहीं है सर भाई तोडा बयान दे दो चलो तुसी कर रहे ने प्रेस कर सारा यूथ बाहर जा रहा है इस बारे की कहना मैं बिल्कुल थोड़े नाल सहमत है बड़ी अनफॉर्चूनेट गल है कि साडे बच्चे साडे यू नो मैनू कोई कैनेडियन एम्बेसी तो मिलया सी और ही से उन्होंने मैनू दसिया कि एवरी ईयर सानू 2 लाख एप्लीकेशन आउंदियां ने फॉर ट्रांजिट वीजा टू कैनेडा ओनली कैनेडा ये पिछले साल 3 लाख एप्लीकेशन आईया सी ओनली फॉर कैनेडा विच मीन साडे बच्चे बाहर जा रहे हैं नाउ अगर आपां बच्चों नू बाहर नहीं भेजना वी हैव टू हैव अ स्टेबल गवर्नमेंट इन पंजाब सानू इत्थे इंडस्ट्री लियानी पौगी सानू उन्होंने नौकरियों के प्रबंध करने पेंगे ता ही बच्चे उरे रुकेंगे नहीं तो सारी भज जाएंगे इतों फिर कोई रहना ही नहीं उरे असं बूढ़े बाढ़े रह जाएंगे अस थोड़े जी ठीक है जी थैंक यू कैप्टन साहब आपकी सरकार की लास्ट बात आपकी सरकार भी रही है आप गवर्नमेंट की सरकार है विजिलेंस की जिस तरह से नारे चल रहे हैं सारी विजिलेंस और वेबर जो बता रहा है विजिलेंस की जिस तरह से नारे चल रही है आप उसको किस तरह से देखते हैं थैंक यू।